ये कार बहुत ज्यादा पावरफुल होती है और ये कार फोर्ड ब्रोंको से इंस्पायर्ड है और फोर्ड ब्रोंको से ऑफिशियल लाइसेंस भी है। तो फटाफट से बॉक्स को यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से सब्सक्राइब करो गाइस। 2 गियर्स मिलते हैं, ये इसका फर्स्ट गियर है, ये इसका सेकंड गियर है। अभी निकालते हैं ट्रैक्सस ब्रोंको को बॉक्स के अंदर से बाहर। ये कार कितनी ज्यादा बड़ी है ये देख लो गाइस, बहुत ज्यादा फोर्ड ब्रोंको जैसी ये दिखाई देती है। इसके ऊपर धूप गिरने के बाद भाई ये अलग ही चमकने लग रही है।